रिलैक्स, बस रिलैक्स, बस ये नहीं खुला। तू छोड़ो, रिलैक्स रिलैक्स छोड़ो, बस आज खुला ना, बस छोड़ो, बस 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 रहने दो, लूज छोड़ो, बस लूज, बस लूज, फर्स्ट क्लास। कूलों में जो दर्द था वो खत्म है, एक तरफ टिल्ट थी, एक तरफ ऐसे झुक गए थे दर्द की वजह से, बैठा जाता नहीं था, लेटा जाता नहीं था, हैं? डॉक्टर ने क्या बोला था आपको उसके लिए? कुछ नहीं कहा, दवाई खाओ, आप बेड रेस्ट करो। बेड रेस्ट करो। कितने टाइम से बेड रेस्ट कर रहे थे आप? कितने दिनों से इलाज करा रहे थे इसका? इलाज करा रहे थे 5-6 महीने। 6 महीने से। मेरे पास कितने दिन ट्रीटमेंट लिया अभी आपने? हो गया अभी 19 दिन। 19 दिन। 19 दिन में 80% ठीक हो। कहाँ से आए थे आप? यहाँ लखनऊ से। लखनऊ से। सच बोल रहे हो दिल से?